आज की वीडियो में हम फ्री टू एयर का HD सेटअप बॉक्स या डिजिटल सेटअप बॉक्स है, इस सेटअप बॉक्स का अनबॉक्सिंग करेंगे और देखेंगे इस सेटअप बॉक्स पर हमें क्या मिला है। तो सबसे पहले ऑडियो वीडियो केबल और दूसरा इसका एडाप्टर है और सेटअप बॉक्स को चलाने के लिए इसका रिमोट और यह सबसे स्मॉल साइज का सेटअप बॉक्स। इस सेटअप बॉक्स पर USB कनेक्टर कर चला सकते हैं और इसके बैक साइड देखें तो USB पोर्ट LMB इनका और ऑडियो वीडियो के लिए और यहाँ पर DC इनपुट के लिए और HDMI भी इस सेटअप बॉक्स पर चला सकते हैं।